નમસ્કાર રંગીલા રાજકોટની હોશીલી પ્રજાને રિપોર્ટર ગોપી પીઠિયાના નમસ્કાર મારી સાથે છે કેમેરામેન શુભમ પટેલ આજે અમે આવી ગયા છીએ રાજકોટની આર કે યુનિવર્સિટીની મુલાકાતે હવે તમને એમ થતું હશે કે રાજકોટની યુનિવર્સિટીની મુલાકાતે શા માટે તો તેનું કારણ છે કે આપણે સૌને મૂવી જોવા તો ગમતા જ હશે ત્યારે આપણા લોકચર્ચિત અને ખૂબ સારા એવા એક્ટર એટલે કે વિદ્યુત જામંત એ આજે આર કે યુનિવર્સિટીની મુલાકાતે આપણા રાજકોટની મુલાકાતે આવી રહ્યા છે તો તેની સાથેની લાઈવ મુલાકાત જોવા માટે જોતા રહો ટીવી સેવન લાઈવ ન્યૂઝ મારી સાથે मैं फर्स्ट ऑफ ऑल सर आप राजकोट में फर्स्ट टाइम आए हैं या आप पहले भी आ चुके हैं मैं राजकोट में पहली बार आया हूं और मुझे चंद ही घंटे हुए हैं मगर मैं बहुत एक्साइटेड हूं क्योंकि मुझे यहां की चाय पीनी है पहली बार तो ये फिर जलेबी खानी है सो so, आज बहुत लंबा दिन होगा सब कुछ करने के लिए तो आज आके आपको कैसा लगा राजकोट में नहीं मुझे बहुत अच्छा लगा क्योंकि राजकोट एक ऐसा शहर है मेरे एक दोस्त हैं यहाँ से और मैं यहाँ पे काफी चीजें करने के लिए शुरुआत करने वाला हूँ so, पहला दिन है अभी तो आता ही रहूँगा ओके सर वैसे तो हम सब आपके बहुत बड़े फैन स्पेशली आपकी बॉडी के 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 आपके स्टंट्स के, सब के। पर आज के यंगस्टर्स का क्या हो रहा है कि वो फेक वाला मतलब बॉडी का सब करते हैं तो आपका क्या कहना है उसके बारे में बॉडी नहीं मतलब क्या है कि जिसको जो करना है उसको करने देना चाहिए दरअसल और जब आदमी कुछ करता रहता है ना उसके बाद वो सही रास्ते पे आ ही जाता है तो so, हम लोगों को ज्यादा बोलने की जरूरत नहीं होती। थिंक लोगों को अपना दिमाग होता है वो कर लेते हैं सही। और आपको हॉलीवुड बेस्ड लगा या बॉलीवुड एज ए मूवी आपको जो करना पड़ा तो लिए? नहीं दोनों अलग हैं। जैसे एक सूरज अलग है और चांद अलग है दोनों की एक अपनी खूबसूरती है सो मुझे दोनों पसंद है थैंक यू सर थैंक यू